This conference will now be recorded. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کام میں برکت عطا کرے, ہمیں ہمت دے کہ جو چیز ہم پڑھ رہے ہیں اس کو ہمارے لیے بابرکت کرے, اور جس رزق کی ہم کوشش کر رہے ہیں اس میں بھی برکت عطا کرے. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ. تو ہمیں ہر وقت یہ بات سوچنی چاہیے کہ کیا میں کسی کو تنگ تو نہیں کر رہا, کسی کو محفل میں ذلیل تو نہیں کر رہا. میرے ہاتھ اور زبان سے میرا امپلائر, میرے گھر والے, میرے ماں باپ سب لوگ محفوظ ہیں, تب میں مسلمان ہوں. ادروائز پھر مجھے سوچنا چاہیے کہ کیا میں مسلمان کی ڈیفینیشن میں فال کرتا ہوں یا نہیں کرتا. ہم نے لاسز کو سٹارٹ کیا ہوا تھا. اصل میں آج ہم لاسز کی اپلیکیشن کریں گے, لیکن اس سے پہلے ذرا میں آپ کو ریوائز کروا دوں کہ لاسز میں ہم نے کیا چیزیں پڑھی. ہم نے اس میں بات یہ کی تھی کہ جو سیلری ہے اس کے اندر ہمیں لاس الاؤ نہیں ہوگا. انکم فرام پراپرٹی جو ہے وہ سیٹ آف ہو سکتی ہے, کیری فارورڈ نہیں ہو. میں ذرا کلر چینج کر لوں. انکم فرام پراپرٹی اور ہیڈس میں ایڈجسٹ ہو سکتی ہے, انکم فرام پراپرٹی بزنس میں ایڈجسٹ ہو سکتی ہے, سیٹ آف ہو سکتی ہے, اسپیکولیٹو انکم میں, کیپٹل گینز کے اندر, انکم فرام ادر سورسز میں, ایکسپٹ سیپریٹ بلاک آف انکم, باقی میں ایڈجسٹ ہو سکتی ہے. بزنس انکم اسپیکولیٹو کے علاوہ جو ہے یہ پہلے سال میں سیٹ آف ہو سکتی ہے, اگر نہ ہو سکے تو پھر یہ کیری فارورڈ ہوگی نیکسٹ سکس ایئر کے لیے, اور آئندہ کس میں ایڈجسٹ ہوگی, بزنس انکم. آئندہ بھی بزنس انکم میں ایڈجسٹ ہو. اسپیکولیٹو انکم کیری فارورڈ ہو سکتی ہے, کسی اور ہیڈ میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتی. کتنے سالوں کے لیے کیری فارورڈ ہوتی, سکس ایئر کے لیے, اور کیری فارورڈ ہو کے کس ہیڈ میں ایڈجسٹ ہوگی, اسپیکولیٹو, کون سے, پاکستان ہو یا فورن. پاکستان کے جو لاسز ہیں وہ اس میں ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس جو جیولری پینٹنگ وغیرہ, اس میں لاس نہیں ہو سکتا. جو باقی ہماری کیپٹل لاسز ہیں یہ بھی کیا ہوں گے, کیری فارورڈ ہوں گے سکس ایئرس کے لیے, اور آئندہ کس میں ایڈجسٹ ہوں گے, کیپٹل گینز میں ایڈجسٹ ہوں, رائٹ. جو بھی کیپٹل گینز ہوں گے اس میں ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. یہ میں پاکستان کے لاسز کی بات کر رہا ہوں, فورن لاسز کی بات نہیں کر رہا. اس کے بعد اموویبل پراپرٹی میں بھی لاس ہو سکتا ہے, اس میں بھی لاس ہو سکتا ہے, اور یہ بھی کیری فارورڈ پھر ہوگا کتنے سالوں کے لیے, سکس ایئرس کے لیے, کیونکہ لا نے دیکھیں ہے سیپریٹ بلاک میں. جب اگر یعنی انکم فرام اموویبل پراپرٹی کی ڈسپوزل ہوگی تو ہے یہ سیپریٹ بلاک میں بھی, ٹیکس اس پہ الگ ہی دینا پڑے گا. سیپریٹ بلاک کے تین ٹریٹمنٹ آپ کو بتائے ہیں میں نے. نمبر ون کہ یہ آپ کی ٹیکسیبل انکم میں ایڈ ہوگا, پھر ٹوٹل انکم میں سے آپ اس کو مائنس کریں گے, اور پھر تھرڈ جا کے اس کے اوپر ٹیکس کریڈٹ کے بعد اس کا ٹیکس ایڈ کریں گے. تین ٹریٹمنٹ آپ کے ذہن میں رکھنے ہیں جب سیپریٹ بلاک آف انکم آپ کے ذہن میں آئے. اسی طرح سیکیورٹیز کا لاس جو ہے یہ سیکیورٹیز کے گینز ایڈجسٹ ہوگا, یہ سیٹ آف نہیں ہو سکتا. اگر سیکیورٹیز میں لاس ہوگا اور کیپٹل گین کی کسی اور آئٹم میں اسی سال گین ہوگا تو آپ نے ایڈجسٹ نہیں کر سکتے, آپ اس میں ایڈجسٹ نہیں کر سکتے. یہ بات یاد رکھتے ہیں, یہ صرف سیکیورٹیز یعنی لسٹڈ کمپنی, لسٹڈ کمپنی کے ساتھ یا مداربہ سرٹیفکیٹ کے ساتھ یا پیٹیشن واؤچر کے ساتھ یا ڈیریویٹیوز کے ساتھ, یعنی کوئی بھی ایک سیکیورٹی دوسری سیکیورٹی کے گینز ایڈجسٹ ہو سکتی, رائٹ. اور اگر ان ایڈجسٹڈ ہوگی تو یہ کیری فارورڈ ہوگی, لیکن اس کے لیے صرف ٹائم تین سال ہے, باقی سب کے لیے چھ سال ہے. انکم فرام ادر سورسز بھی کیا ہو سکتے ہیں, سیٹ آف ہو سکتے ہیں, یہ کیری فارورڈ. جو چیز سیٹ آف ہو سکتی ہے اس کے لیے ٹائم نہیں پوچھنا, اس کے لیے نہیں پوچھنا سر کتنے سالوں کے لیے. سیٹ آف سے مراد صرف ایک سال, اونلی ون ایئر. اف وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سیٹ آف تو مین ون ایئر, سیٹ آف سے مراد کیا ہے, صرف ایک سال اسے کہا جاتا ہے. یہی ہم اس کو لے کر آگے چلیں گے. ٹوٹل انکم میں ہماری نیگیٹو اماؤنٹ نہیں آ سکتی. اگر تو اوپر لاسز ہیں تو کچھ کیری فارورڈ ہو جائیں گے, یا یہاں پر پازیٹیو اماؤنٹ آ سکتی ہے. سیلری کے اگینسٹ کوئی لاس ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا, نہ سیلری میں لاس ہو سکتا ہے. یہ باتیں ہم نے اس میں ڈسکس کی تھی. آج ہم اس کی کیا کریں گے, پریکٹس کریں گے. جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کی پہلے ہم تھوڑی سی پریکٹس کریں گے, اور پھر ہم فوراً لاسز کے اوپر بات کریں گے کہ فوراً لاسز کو کیسے ٹریٹ کیا جائے گا.
लेकिन ये है आपका खालिद साहब की बुक का, खालिद पेटीवाला की जो बुक है उसका चैप्टर नंबर 15B है, राइट, इसके ऊपर हम बात करने लगे हैं। पहला सवाल आपका 1997 में है, राइट अ शॉर्ट नोट्स ऑन सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ बिजनेस लॉसेस। अब देखिए उसने बिजनेस लॉसेस का कह के आपको लॉक कर दिया जब आपने कैपिटल लॉस की बात नहीं करनी, अब आपने किसी और की बात नहीं करनी, किसकी बात करनी है, आपने एग्जाम में इसकी दो हेडिंग देनी है, सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस। नोट उसने कहा कि लिखे, इसका चार नंबर है, इसका मतलब ये है 2 मार्क्स इसके हैं और 2 मार्क्स इसके होने चाहिए सोलन। तो पहले आप एग्जाम में हेडिंग देंगे सेट ऑफ बिजनेस लॉसेस, ये आप हेडिंग देंगे और उसमें लिखेंगे द बिजनेस लॉसेस मे बी सेट ऑफ अगेंस्ट अदर हेड्स ऑफ इनकम एक्सेप्ट सैलरी, राइट। बस इतनी बात लिख देंगे कि ये सेट ऑफ हो सकते हैं अदर देन, राइट। इसका दूसरा टेक्निकल टर्म है द असेस्ड बिजनेस लॉस अदर देन ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस, यानी पिछले अगर ब्रॉड फॉरवर्ड है ना वो नहीं सेट ऑफ हो सकते, जो पिछले सालों के हैं वो नहीं साल किसी और इनकम में एडजस्ट हो, इसी साल को कहते हैं असेस्ड लॉसेस। द असेस्ड लॉसेस राइट मे बी एडजस्टेड अगेंस्ट अदर इनकम, अगेंस्ट इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, कैपिटल गेन्स एंड इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज एक्सेप्ट सैलरी, इतना आप लिखते हैं, राइट। बस आप उसके बाद दूसरी बात मुझे कैरी फॉरवर्ड, तो आप इसका आंसर करेंगे द अनएडजस्टेड बिजनेस लॉसेज। देखिए पहली चीज है सेट ऑफ करें, फिर आप वर्ड क्या यूज करेंगे द अनएडजस्टेड, या लिखेंगे द बिजनेस लॉसेज विच आर नॉट सेट ऑफ अगेंस्ट एनी अदर हेड ऑफ इनकम शैल बी कैरीड फॉरवर्ड फॉर नेक्स्ट 6 years एंड शैल बी एडजस्टेड अगेंस्ट इनकम फ्रॉम बिजनेस, दैट्स इट, आपका आंसर कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो आंसर देखें, क्वेश्चन को पढ़े, फिर देखें मैंने रिप्लाई कैसे करना है। जितना चीजों को अच्छा रट्टा लगाएंगे, जितना चीजों को अच्छा याद करेंगे, उतना ही एग्जाम के अंदर आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा और आपको पता चलेगा कि मैंने कैसे करना। उसके बाद देखिएगा सितंबर 2003 में क्वेश्चन भी आपके पास आया हुआ है, briefly explain the law relating to set off and carry forward of losses, दोनों में फर्क क्या है, देखिएगा इन दोनों में फर्क क्या है, वो फर्क नजर आ रहा है वो सिर्फ बिजनेस का है, यहां पर क्या है जनरली आपने उसमें, अब आपने सेट ऑफ के अंदर इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी का भी बताना है, इनकम फ्रॉम अदर, जनरल पहले बात करें, पहले जनरल बात करें, आप कहेंगे सेट ऑफ से क्या मुराद है, तो आप बताएंगे सेट ऑफ मीन द एडजस्टमेंट ऑफ लॉसेज ऑफ वन हेड ऑफ इनकम अगेंस्ट द इनकम ऑफ अदर हेड ऑफ इनकम। ये बच्चा गुजर गया, इसको देखिए, अच्छा ठीक है बैठ, तो अगेंस्ट द अदर हेड ऑफ इनकम जो एडजस्ट हुआ, दिस इज कॉल्ड सेट ऑफ ऑफ लॉसेज। बस आप इतनी बात जो है वो करेंगे, फिर आप लिखेंगे द फॉलोइंग इनकम मे बी सेट ऑफ, राइट, नंबर वन इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, नंबर टू बिजनेस इनकम, नंबर थ्री इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो ये मेरा ख्याल इतनी बात मुकम्मल हो जाए, फिर आप लिखेंगे कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस, राइट, द अनएडजस्टेड लॉसेस, फिर वही बात आप बताएंगे, फिर इसके नीचे भी लिस्ट बना दें द फॉलोइंग लॉसेज शैल बी कैरीड मे बी कैरीड फॉरवर्ड, राइट, फिर आपने लिखते हैं बिजनेस लॉसेज, स्पेकुलेटिव लॉसेज, कैपिटल लॉसेज, फॉरन लॉसेज, ये हो सकते हैं। देखिए 7 नंबर का है, पूरा चैप्टर नहीं हम लिख सकते, क्योंकि वैसे तो लिखने वो बैठे थे पूरा चैप्टर लिख देंगे इसके अंदर, तो हमने नंबर को भी और टाइम को भी जहन में रखना है कि मेरे से क्या पूछा गया, इज इट क्लियर। तो हम सिर्फ इसके ऊपर बात करेंगे कि ये जो है सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड के ऊपर बात करनी, नंबर को भी देखना है और एग्जामिनर की रिक्वायरमेंट को भी देखना है। अगर किसी से बिजनेस लॉस का पूछा जा रहा है और वो सारी दुनिया लिखाया है तो नंबर 4 ही मिलने उसे, और बल्कि गलत भी लिखा जाए क्योंकि उससे स्पेकुलेटिव नहीं पूछा गया, और यहाँ पर अगर उसने सिर्फ बिजनेस की बात की है तो वो भी गलत है। यानी आंसर का आना एक अलग चीज है, आंसर का आना अलग चीज है, लेकिन उसकी आगे रिप्लाई प्रॉपर करना ये दूसरी बात है, उसको भी करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमारे पास राइट अ ब्रीफ नोट अबाउट द एडजस्टमेंट ऑफ लॉस इनकर्ड अंडर एनी हेड ऑफ इनकम इन द करंट ईयर, ये किसकी बात हो रही, कैरी फॉरवर्ड की बात हो रही है, उसने ये बात नहीं बताई, वो कह रहा है करंट ईयर के जो लॉसेस होंगे, राइट, एडजस्टमेंट ऑफ लॉसेस इनकर्ड अंडर एनी हेड ऑफ इनकम इन द करंट ईयर, ये सेट ऑफ की बात हो रही, कैरी फॉरवर्ड की बात नहीं हो रही, कि क्या एडजस्टमेंट हो सकती है
उसके ऊपर आप जो है सिर्फ ये बात लिखेंगे कि यस द इनकम ऑफ वन हेड ऑफ इनकम मे बी एडजस्टेड अगेंस्ट द हेड इनकम ऑफ अदर हेड ऑफ इनकम राइट लाइक आप एग्जांपल दें कि तीन हो सकते हैं हाउएवर देयर आर सर्टन देखिए उसने ये नहीं कहा एडजस्ट सिर्फ वही बताएं जो एडजस्ट हो सकते हैं उसने कहा कि आप ब्रीफली ब्रीफ नोट लिखें इससे क्या मुराद है कि हमें थोड़ा सा ये भी एक्सप्लेन कर दें कि कुछ ऐसे लॉसेस हैं जो हो सकते हैं कुछ ऐसे हैं जो बस बात मुकम्मल हो इससे ज्यादा कहानियां सुनाने की जरूरत है क्योंकि नंबर सिर्फ उसने हमें तीन देने हैं इससे ज्यादा उसने नहीं देने फिर कहता है जी डिस्क्राइब द प्रोविजंस रिलेटिंग टू द सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ फॉरेन लॉसेस अंडर द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस देखें यहां उसने स्पेसिफाई कर दिया आपको ये कौन से हैं फॉरेन लॉसेस यहां पर आपने किसी और की बात नहीं करनी यू जस्ट हैव टू टॉक अबाउट फॉरेन लॉसेस यहां सिर्फ आपने फॉरेन लॉस की बात करनी है और फॉरेन लॉस का आज इंशाल्लाह हम इसके डिस्कस करेंगे कि ये फॉरेन लॉसेस को कैसे एडजस्ट करते हैं चलिए मैं आपको यहां पर से इसका पहले बता ही दूं कि फॉरेन लॉसेस क्या देखिए पहली बात ये है कि फॉरेन लॉसेस मैंने आपको कल बात बताई थी मैंने कहा चले आ गया है फॉरेन हम इसमें कहेंगे कि द फॉरेन लॉसेस शैल ओनली बी एडजस्टेड अगेंस्ट फॉरेन गेन्स इन देयर रिस्पेक्टिव हेड्स ठीक है मैं द फॉरेन लॉसेस इसका मैं आपको आंसर भी दिखा दूं ताकि आप उसको प्रॉपर वर्डिंग को देख लें अच्छा जी अब देखिएगा इसका आंसर के फॉरेन लॉसेस की क्या ट्रीटमेंट होगा राइट द फॉरेन लॉस अंडर अ पर्टिकुलर हेड ऑफ इनकम ये देखिएगा फॉरेन ये लाजमी आपने लिखना है यानी हर फॉरेन लॉस अगर बिजनेस का फॉरेन लॉस है तो वो बिजनेस में ही एडजस्ट होगा बिजनेस फॉरेन इनकम में एडजस्ट होगा इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी फॉरेन लॉस में है तो इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी फॉरेन गेन में ही एडजस्ट होगा कैपिटल लॉस फॉरेन जो है वो फॉरेन लॉस में कैपिटल लॉस है तो फॉरेन गेन में ही एडजस्ट होगा ये बात याद है अंडरस्टैंड तो उसके अंदर क्या है फॉरेन लॉसेस अंडर अ पर्टिकुलर खास हेड ऑफ इनकम शैल बी ट्रीटेड एज अ सेपरेट हेड ऑफ इनकम राइट ये होगा अब लिखा गया है स्पेकुलेशन बिजनेस शैल ऑल्सो बी ट्रीटेड एज सेपरेट हेड ऑफ इनकम यानी फॉरेन लॉस के लिए ऐसा नहीं होगा कि आपकी जो फॉरेन बिजनेस इनकम है और फॉरेन स्पेकुलेटिव लॉसेस है वो दो दो अलग अलग हेड गिने जाएंगे यानी मैं आपको इसकी एग्जांपल देता हूं देखें आपको फॉरेन लॉस था आपके पास 100 का ये बिजनेस लॉस समझे है और आपका फॉरेन में स्पेकुलेटिव गेन भी है ये लॉस है और ये 200 का गेन है बस सवाल ये पैदा होता है क्या ये एडजस्ट हो सकता है आंसर इज नो फॉरेन के लिए बिजनेस लॉस अलग है स्पेकुलेटिव लॉस क्या है डिफरेंट होगा अंडरस्टैंड हाँ मसलन ये लॉस आपको हुआ यूके के अंदर एक आपको फॉरेन में गेन है और वो यूएस के अंदर है और वो है 300 का तो ये वाला इसमें एडजस्ट हो सकता है अंडरस्टैंड यानी हर हेड जो है वो अपने ही हेड में क्या होगा एडजस्ट किया जाएगा ये बात पहली आपने ध्यान में रखी फॉरेन लॉसेस अपने ही हेड में फॉरेन लॉसेस अपने ही हेड में
अब उसके अंदर एडजस्ट होंगे, ये बात पहली है। आगे चलें, फॉरेन लॉस कैन नॉट बी एडजस्ट, कैन फॉरेन लॉस कैन नॉट बी एडजस्टेड, देखें बी आ गया ना, एडजस्टेड पास्ट पार्टिसिपल आया, ये शैल विल सॉरी वाज वर इज आर एम के साथ भी पास्ट पार्टिसिपल थर्ड फॉर्म लिखते हैं, ठीक है। दिस कॉन्फ्रेंस विल नाउ बी रिकॉर्डेड। अच्छा जी, तो इसमें आप देखिएगा, फॉरेन लॉस कैन नॉट बी एडजस्टेड अगेंस्ट एनी पाकिस्तान सोर्स इनकम, हाउएवर पाकिस्तान सोर्स इनकम कैन बी एडजस्टेड अगेंस्ट फॉरेन सोर्स, ठीक है। आगे, एनी फॉरेन सोर्स लॉस अंडर अ हेड ऑफ इनकम शैल बी कैरिड फॉरवर्ड ओनली अगेंस्ट फॉरेन सोर्स इनकम अंडर दैट हेड अप टू 6 years नेक्स्ट फॉलोइंग द टैक्स ईयर इन विच द लॉस वॉज इंकर्ड, जिसमें लॉस हुआ था उस साल को छोड़ के उसके 6 साल तक ये क्या होगा, आपका लॉस आगे कैरी फॉरवर्ड होता रहेगा। ये बात हमने इसमें डिस्कस की थी, इंशाल्लाह ताला आप इसमें इतना इसकी हेडिंग लाजमी दिया करें एग्जाम के अंदर, ताकि वो करने में आसानी, ठीक है जी। चलो आगे चलते हैं, देखें अब हमारे पास एक क्वेश्चन आ गया, जरा इसको ध्यान से देखिएगा। अब एप्लीकेशन आ गया, ये क्वेश्चन 6 मार्क का है इसके, और ये 2006 में टेस्ट हुआ। कहता जी, यू आर रिक्वायर्ड टू वर्क आउट द फॉलोइंग टैक्सेबल इनकम, टैक्स लाइबिलिटी, द अमाउंट ऑफ लॉस दैट कैन बी एडजस्टेड अगेंस्ट एनी अदर हेड ऑफ इनकम, कैरीड फॉरवर्ड फॉर मैक्सिमम ऑफ 6 ईयर, कैरीड फॉरवर्ड फॉर इनडेफिनेट पीरियड। इनडेफिनेट पीरियड के लिए सिर्फ एक ही चीज कैरी फॉरवर्ड होती है, वो डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन होती है, ठीक है, वो हमने कैलकुलेट कर ली है। अब देखते हैं जरा इसको, पहली चीज है टैक्सेबल इनकम, उसने हमसे मांगी है कि वो क्या है, लॉस अंडर हेड इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस आफ्टर सेटिंग ऑफ डिविडेंड इनकम ऑफ 30,000। देखिए डिविडेंड इनकम एक ऐसी इनकम है जो सेपरेट ब्लॉक की है, मैंने कहा था कि वो किसी और हेड में एडजस्ट नहीं हो सकता, बात समझ आ गई है ना। अब देखिएगा इसके अंदर उसने क्या किया, 30,000 को इनकम को एडजस्ट किया हुआ है, अगर ना करता तो ये लॉस ज्यादा होता या कम होता, ज्यादा होता, ये लॉस कितना होता, समझ आ रही, 50,000, यानी अभी ये 20,000 इस वजह से है क्योंकि उसमें 30,000 की इनकम एडजस्ट हो गई है, अगर वो निकाल देंगे तो ये लॉस मजीद बढ़ जाएगा। इसका मतलब ये है कि असल में इसमें जो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का जो लॉस है वो 50,000 है, ठीक है। उसने यहाँ पूछा हुआ है द अमाउंट ऑफ लॉस दैट कैन बी एडजस्टेड एनी अदर हेड ऑफ इनकम, और वो कितनी है, पहली अमाउंट ये हमें आंसर मिल गया तो वो 50,000 है, राइट। अगर और भी तो मिल गया तो उसको देख लेंगे, फिलहाल 50,000 तो हमारे पास आइडेंटिफाई हुई है। इनकम फ्रॉम स्पेकुलेटिव बिजनेस, ये तो इनकम है, लॉस तो नहीं है, देखें कैपिटल गेन ऑन डिस्पोजल ऑफ शेयर्स ऑफ अ प्राइवेट कंपनी, ये भी गेन नॉर्मल है हमारा। लॉस फ्रॉम टेक्सटाइल बिजनेस आफ्टर कंसिडरिंग टैक्स डिप्रिसिएशन ऑफ दिस, मैंने कहा कि इसके अंदर क्या है, शामिल है, क्या है शामिल, हमें इससे पिछली अमाउंट चाहिए, हमें क्या चाहिए इसे, इसमें वो लॉस शामिल है, अगर वो निकाल देंगे तो क्या बनेगा, टोटल ये लॉस है ना, कितना बनेगा इसको जरा कैलकुलेट कीजिएगा। हाँ जी, 410 माइनस 290, 120, तो असल में आपका जो बिजनेस लॉस था वो था 120,000, तो इसका भी हमें आंसर मिल गया कि यहां पर जो मैक्सिमम हो सकता था वो कितना है, 120, जो अनलिमिटेड टाइम के लिए हो सकता था वो कितना है, दैट कैन बी, जो हो सकती थी। अब उसने हमसे सवाल किया है ये दो अमाउंट बताएं, ये तो मैंने नीचे लिख दी सारी कि कौन सी सेटअप हो सकती है, कौन सी एडजस्ट हो सकती है और कौन सी कैरी फॉरवर्ड हो सकती है, वो मैंने सारी लिख दी।
अब असल में जो उसकी सवाल ये है कि भाई मुझे टैक्सेबल इनकम बताएं, उसकी टैक्स लाइबिलिटी बताएं। अब उसके ऊपर आते हैं, हमारा पैटर्न एग्जाम में वही होना चाहिए जो हमने ओरिजिनली सोचा हुआ है। नंबर वन सैलरी, देखें अब इस सवाल पे जरा देखिएगा, क्या मेरे पास सैलरी है क्वेश्चन में? नहीं है। इनकम फ्रॉम अदर प्रॉपर्टी? नहीं है। बिजनेस है? बिल्कुल है। ठीक है, बिजनेस की कितनी अमाउंट है? अब लिखेंगे बिजनेस लॉस, इसको दो हिस्सों में आप लिखें, 410 माइनस 290, तो कितना हो गया हमारे पास? 120,000। ठीक है, लॉस ड्यू टू अनएब्जॉर्ब, इसको बोलेंगे अनएब्जॉर्ब, या इसको इधर अभी चूंकि अनएब्जॉर्ब नहीं है, इसको हम लिखते हैं डिप्रिसिएशन, एंड इसको हम नेगेटिव में लिखते हैं, डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन, वो आ गई 290,000। तो हमारा एक्चुअल जो मैंने ऑलरेडी लगता है क्वेश्चन पहले किया हुआ, अच्छा ये आपके सामने मैंने क्वेश्चन ऑलरेडी किया हुआ है, इसी को जरा देख लेते ताकि टाइम ये बच जाए। ठीक है जी, ये देखिएगा हमारे पास जो बिजनेस लॉस है बिफोर आफ्टर डिप्रिसिएशन वो ये आ गया, डिप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन ये आ गई, और बिजनेस लॉसेस बिफोर डिप्रिसिएशन ये आ गए। ठीक हो गया, स्पेकुलेटिव इनकम कितनी हो गई? 10,000। कैपिटल गेन कितना हो गया? 20,000। ये जरा मैं अरेज करता हूँ ताकि आपको दोबारा समझने में आसानी हो। 10,000 एंड 50,000। अब देखिएगा हमारे पास ये इनकम भी सेट ऑफ हो सकती थी और ये इनकम भी क्या हो सकती थी? सेट ऑफ हो सकती थी, क्योंकि बिजनेस भी सेट ऑफ हो सकता है ना। देखिए करंट ईयर के अंदर डिप्रिसिएशन हो या जो भी हो, असेट तो है ना, इस साल का तो सेट ऑफ हो सकता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, दोनों सेट ऑफ हो सकते हैं। तो हम इसको भी सेट ऑफ कर सकते हैं, इसको तो पहले किसको करेंगे, ए को या बी को? ए को करेंगे, समझ आ गई? किसमें एडजस्ट करेंगे? इसमें। बाकी क्या बचा? सिर्फ 10,000 एडजस्ट हुआ। कैपिटल गेन कितना था? 20,000। तो आपने क्यों नहीं लिखा? ये इसमें भी एडजस्ट हो सकता है और इसमें भी एडजस्ट हो सकता है, हो गया एडजस्ट। तो बाकी क्या बचा? 20,000। तो जो चीज सिर्फ सेटअप हो सके, जो चीज सिर्फ सेटअप हो सके, वो फुली सेटअप ना हो सके, उसको ना लिखते हैं ना आगे कैरी फॉरवर्ड करते, ना लिखते हैं ना, वो जाया हो गई ना, 20,000 आपका एडजस्ट नहीं हो सका, हलास। तो हमारी टैक्सेबल इनकम कितनी आ जाएगी? निल। टैक्सेबल कितनी आएगी? निल। ये सारी की सारी अमाउंट जो है ये क्या होगी? कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी अब, क्योंकि बिजनेस प्रोसेस क्या होंगे, इस बेचारे को टाइम ही नहीं मिला एडजस्ट होने का, इसने सबसे बाद में एडजस्ट होना। हालांकि इसके पास ये दोनों अमाउंट थी, अगर ये वाली अमाउंट ना होती ये वाली, तो फिर ये हम क्या करते, पहले इसको एडजस्ट करते। मैं भी आपको करके दिखाता हूँ, अगर फर्ज करेंगे ना हो तो फिर कैसे करेंगे सवाल, मैं इसको भी करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, ये बात समझ आ गई। उसके बाद हमारी टैक्सेबल इनकम एक ही बची, वो है डिविडेंड इनकम। तो आप एग्जाम में लिखेंगे टैक्सेबल इनकम इज 30,000, सेपरेट ब्लॉक में तो है ना। देखिए टैक्सेबल तो है, बेशक वो सेपरेट ब्लॉक में है, उसने कहा कि टैक्सेबल इनकम बताएं, वो है 30,000 इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में। फिर उसका हम टैक्स लिखेंगे, टैक्स ऑन डिविडेंड एट द रेट ऑफ 15%। फिर उसका नीचे जो उसने क्वेश्चन पूछा है उसका रिप्लाई करेंगे, एडजस्टेड अगेंस्ट एनी अदर हेड ऑफ इनकम हमारा 30,000 हुआ। उसने कहा कितनी अमाउंट एडजस्ट की है आपने, हम कहेंगे 30,000 हमने एडजस्ट की। फिर उसने पूछा कि कितनी अमाउंट 6 सालों के लिए कैरी फॉरवर्ड हुई, हमने कहा 120। उसने कहा कितनी अमाउंट इनडेफिनेट पीरियड के लिए हुई, हमने कहा 290। इसको हमने उसके साथ वो किया जी। नहीं समझ आई कहां से? डिविडेंड जो है उसका डिविडेंड, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और जो आपका होता है ये प्राइस बॉन्ड, इन तीनों का 15% रेट है सेपरेट ब्लॉक में।
दोबारा सुन लीजिएगा, डिविडेंड ये चैप्टर 9 में हमने पढ़ा था, डिविडेंड प्लस पीएलएस अकाउंट का जो आपका प्रॉफिट होता है और प्लस आपका जो प्राइस बॉन्ड है, इन तीनों का जो टैक्स रेट है वो 15% है सेपरेट ब्लॉक में, फाइनल होता है ये। तो डिविडेंड उसमें था ना, इसके अंदर असल में डिविडेंड कहाँ घुसा हुआ था, ये इसके अंदर इसमें एडजस्ट हुआ हुआ इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर, उसको मैंने निकाल के अलग कर दिया। ये समझ आ रही कि नहीं बेटा, बताए ना, समझ आई कि नहीं? इज देयर एन इशू? नहीं समझ आई? अच्छा मैं दोबारा बता रहा हूं। देखिए हमारी जो उसने क्वेश्चन में कहा था कि हमारी जो लॉस अंडर द हेड इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज 20,000 है, इसमें 30,000 डिविडेंड भी पड़ा हुआ है, तो डिविडेंड तो इसका हिस्सा नहीं है ना, वो तो अलग है, उसको तो हमने अलग टैक्स देना है और वो सेट ऑफ ही नहीं हो सकता, उसके अगेंस्ट भी कुछ सेट ऑफ नहीं हो सकता, वो फाइनल पे है। तो हमने जब इसको एडजस्ट किया तो ये अमाउंट बन गई 50,000, ठीक है। वो 50,000 हमने यहाँ पर लिख दिया इसके अंदर, तो ये मेरा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में 50,000, ये 50,000 सेट ऑफ हो सकता था, हमारे पास जो इनकम थी वो सिर्फ ये वाली थी 30,000, हमने वो एडजस्ट कर दी, बाकी इसका 20,000 क्या हुआ वो हम एग्जाम में नहीं लिखेंगे, वो जाया हो गया। लेकिन हमारे पास एक और इनकम भी पड़ी हुई है, वो है डिविडेंड इनकम। तो डिविडेंड पे तो आपने टैक्स देना है ना, उसका तो लॉस के साथ कोई लेना देना नहीं है, प्राइस बॉन्ड का, पीएलएस अकाउंट के प्रॉफिट का, उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, इसलिए हमने डिविडेंड को अपनी टैक्सेबल इनकम में डिक्लेयर किया। देखिए उसने सवाल में पूछा हुआ है कि मुझे टैक्सेबल इनकम बताओ, टैक्सेबल इनकम कितनी है, तो आप यहां कहेंगे डिविडेंड इनकम रुपीज 30,000, फिर उसने कहा कि मुझे टैक्स लाइबिलिटी बताओ, तो आप क्या लिखेंगे, टैक्स लाइबिलिटी कितनी है, 30,000 इंटू 15%, ये आंसर हो गया ना इन दोनों का, जो बात उसने पूछी है वो बता दी। देखें हमारी टोटल इनकम तो है ही नहीं, खत्म होगी ना, नॉर्मल इनकम तो जीरो हो गई है, हमारी जो नॉर्मल इनकम है, हमारी नॉर्मल इनकम तो निल है, जो एनटीआर में थी, नॉर्मल टैक्स में थी, वो तो है ही नहीं, हमारी सिर्फ एक ही इनकम बची है वो सेपरेट ब्लॉक में। तो जब आपकी इनकम ही कोई ना हो तो टैक्स भी नहीं होता, इनकम होगी तो टैक्स होगा ना, तो इनकम तो है ही नहीं आपकी, तो टैक्स किस बात का, तो हमारा सिर्फ एक ही टैक्स बनता है, वो किसका है, डिविडेंड का, और वो 15% फिक्स है, चैप्टर नंबर 9 में लिखा हुआ, चैप्टर नंबर 10 में भी लिखा हुआ इसका रेट जो है इस ओके। अब समझ आइए कि नहीं, क्लियर हो गई है, ये था हमारा। अच्छा मैं बात ये कर रहा था कि अगर सवाल में ये वाली अमाउंट ना होती, ये वाली अगर ये वाली अमाउंट ना होती तो फिर हमारा क्वेश्चन कैसे होता, ये देखिएगा, मैं कहता हूँ ये अमाउंट है ही नहीं, सिर्फ आपको ये वाला डेटा गिवन हो तो फिर आप इसको कैसे करेंगे, देखिएगा आप ये जो 120 है इसको आपने एडजस्ट करना था इसमें और इसमें, 30,000 एडजस्ट होता, कितना हो गया 30, बाकी क्या बचता 90, तो फिर आपका 90,000 ये कैरी फॉरवर्ड हो जाता और 290 ये कैरी फॉरवर्ड होता, समझ आ गई, क्योंकि पहले बिजनेस लॉस में डिप्रिसिएशन को सबसे बाद में माइनस भी करना है, एडजस्ट भी बाद में करना है, डिप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन को एडजस्ट भी बाद में करना है और माइनस भी बाद में करना है, इसकी बारी बाद में ही आएगी। अब समझ जाएगी बात की, अगर ऐसा डेटा होता तो फिर इस तरह से क्वेश्चन होता हमारा, क्लियर समझ आ गई, जितना बेसिक प्रिंसिपल आप, हाँ जी कर लें, ये मैंने इफ के साथ कहा है कि अगर अगर ये हमारे पास इनकम फ्रॉम अदर सोर्स ना होती तो फिर कैसे करते, ये बात मैंने की। हाँ जी एग्जाम में जब लिख रहे होंगे ना, इसकी जो प्रेजेंटेशन है, जब अभी क्वेश्चन आएगा ना मैं आपको बता दूंगा, मतलब इसकी बात कर रहे हैं इसके। अच्छा इन्होंने पूछा जी इसकी प्रेजेंटेशन कैसे होगी, आप एग्जाम में जो टैक्सेबल इनकम नीचे लिखेंगे ना,
वो लिखेंगे nil dash और ऊपर बस ये कैरी फॉरवर्ड कर देंगे आप, ठीक है, इसको भी डैश कर देंगे क्योंकि एडजस्ट हो गया ना ऊपर, ऊपर बस वर्किंग यहाँ आपने शो करनी है इसकी, यानी इसके साथ यहाँ वर्किंग कर देंगे 120,000 -10,000 -20,000 करके, बाकी जो बचेगा 90,000 ये कैरी फॉरवर्ड, ये भी कैरी फॉरवर्ड, यहाँ भी nil nil taxable income में, इस तरह से आप भी सवाल करेंगे। बेसिक रूल जितना स्ट्रॉन्ग होगा ना आपका, जो बेसिक चीजें आपने पढ़ी हैं, जितना अच्छा रटा लगा होगा उतनी अच्छा ये न्यूमेरिकल आपका होगा। बिजनेस इनकम ही होंगे। इनके दो सवाल हैं, इन्होंने दो क्वेश्चन किए हैं कि ये हमारा इसके अगर पहले जो सिचुएशन थी उसके अंदर हमने 50,000 में से 30,000 तो वेस्ट चला गया था, इसमें से वो एडजस्ट नहीं हो सका 20,000, वो तो जाया चला गया था। इनका सवाल ये है कि ये 90,000 क्यों नहीं हुआ, क्योंकि लॉ ने बिजनेस को कैरी फॉरवर्ड होने की भी ऑप्शन दी है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स के पास सिर्फ सेट होने की ऑप्शन है, इसके पास कैरी फॉरवर्ड की ऑप्शन नहीं है, बिजनेस के पास दोनों ऑप्शंस हैं। ये असेस जो लॉसेस हैं जो इस साल के हैं वो सेट ऑफ होंगे, और अगर सेट ऑफ ना हो सके तो फिर कैरी फॉरवर्ड होंगे, इसलिए वो कैरी फॉरवर्ड हुआ। इसका 90,000 मैंने कहा कैरी फॉरवर्ड हुआ या 120 जो भी है, और यहाँ ये कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सका क्योंकि उसके पास कैरी फॉरवर्ड की ऑप्शन ही नहीं, इसलिए नहीं कैरी फॉरवर्ड हुआ। आपके जो दो हेड्स ऑफ इनकम है, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, इन दोनों के पास सेट ऑफ की ऑप्शन नहीं है, इसलिए अगर ये एडजस्ट ना हो सके तो खलास खत्म जाया हो जाएंगे, फिर आप तो टैक्सेबल इनकम का हिस्सा नहीं बनाएंगे ना कैरी फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, अच्छा जी, उसके बाद देखिएगा ये आप बाकी क्वेश्चन ये असाइनमेंट के तौर पे जरा आप इसको कर लें, कुछ मैंने आपको ये बता दिया। क्वेश्चन नंबर 6 है, क्वेश्चन नंबर 7 है, स्पेकुलेटिव इनकम की बात हो रही है, सेट ऑफ एंड कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस को दोबारा कैपिटल गेन का आ गया। अच्छा जी, ये एक क्वेश्चन है जो मैंने आज आपको करवाना है, ये क्वेश्चन 3 दफा पेपर में बिल्कुल इससे मिलता जुलता एग्जाम में आ चुका होगा, बड़ी तसल्ली के साथ करना है। ये क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा और फिर इसके नीचे एक क्वेश्चन है ये वाला, ये आपने असाइनमेंट पे करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन आप देखें, फिर उससे मिलता जुलता क्वेश्चन है, मैं आपको ये वाला क्वेश्चन करवाने लगा हूँ, क्वेश्चन नंबर 9, इसको जरा आपने तवज्जो से देखो। 2013 में ये टेस्ट हुआ, कहता जी इमेजिनेटिव एंटरप्राइजेस इज एन एओपी। जब सवाल एओपी का आए तो आपने टैक्स रेट कौन से देखने हैं, नॉन सैलरी के, दूसरा एओपी के पास सैलरी नहीं होती। अगर क्वेश्चन एग्जाम में एओपी का आएगा, किसी पार्टनरशिप फर्म का आएगा, तो आपके 4 हेड ऑफ इनकम होंगे, 5 नहीं होंगे, सैलरी तो होगा ही नहीं, इसमें इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी भी वैसे ही होगा, बिजनेस इनकम भी वैसे ही होगा, कैपिटल गेन भी वैसे ही होगा, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स भी वैसे, कोई फर्क नहीं है। आपने जैसे नॉन सैलरी का क्वेश्चन करते हैं ना, वैसे ही करना है, मास्वाय एक जगह पर, वो जो सेक्शन 21 के अंदर हमने पढ़ा था कि अगर कोई पार्टनरशिप फर्म अपने मेंबर को इंटरेस्ट दे, सैलरी दे, कोई रेम्यूनरेशन दे, तो वो उसको डिसअलाउ होगी। बस वो एक प्रोविजन आपको ध्यान में रखनी है कि हम इसके एक्सपेंसेस में ये चीज जो है वो माइनस नहीं कर सकते, अंडरस्टैंड, वो हम माइनस नहीं कर सकते, ये बात आपने। वैसे भी अगर इंडिविजुअल का भी क्वेश्चन करें, इंडिविजुअल का भी क्वेश्चन करें, तो वहां पर भी तकरीबन रूल तो सही यही रहता है, एक बंदा जो कारोबार चला रहा है वो खुद ही सैलरी विड्रॉ नहीं कर सकता, वो तो पर्सनल एक्सपेंडिचर है, वो खुद ही बिजनेस को पैसे देके वहां से लोन नहीं ले सकता, तो वहां पर भी यही रूल है। यानी कोई खास फर्क आपके एग्जाम में इंडिविजुअल का क्वेश्चन करें या किसी फर्म का करें उससे कोई फर्क नहीं, रेट वही लगने नॉन सैलरी वाले, अंडरस्टैंड, रूल भी तकरीबन सारे वही होने हैं,
इसलिए आपने इससे परेशान नहीं होना कि एओपी का क्वेश्चन मुझे पेपर में मिल गया है, ये वही चीज है जो नॉर्मल रूटीन के अंदर आप नॉन सेलिंग के साथ करते हैं। इज इट क्लियर, ये बात समझ आ गई है? यानी एक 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 आपको दुकान है जहां पर आप ग्रोसरी परचेज करने जाते हैं, आप वहां से आज दूध का डिब्बा ले आते हैं, साथ वाली दुकान पर जाते हैं वहां से आप जो है वो शैम्पू परचेज कर लेते हैं, ये दो भाई मिलकर चला रहे हैं, यहाँ एक बंदा चला रहा है, तो टैक्स वाले इनकी ट्रीटमेंट और इस अकेले की ट्रीटमेंट सेम करेंगे, इससे कोई फर्क एक जगह फर्क पड़ेगा उन दोनों के ऊपर, वो भी मैं उसकी बात नहीं कर रहा। फिलहाल इस दुकान के ऊपर भी टैक्स वैसे ही लगेगा जैसे उस एक बंदे के ऊपर टैक्स लग रहा, वो भी नॉन सैलिड है, ये भी नो। बात समझ आ गई आपको? क्लियर होगी ना? इसलिए इसमें परेशान नहीं होना। फॉर्म टू इयर्स अगो ड्यूरिंग द लेटेस्ट टैक्स ईयर, लेटेस्ट इमरान अगर हम करें तो ये लेट्स सपोज के 2022 की मिसाल नहीं है, 2023 कर लें, जो भी लेटेस्ट जिस साल की आप कैलकुलेशन कर रहे हैं। IEC, ये जब इसका एक्रोनिम यूज करते हैं तो बाद में भी वही वर्ड इस्तेमाल करते हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। पाकिस्तान सोर्स इनकम अमाउंटिंग टू ₹25 लाख। अच्छा, ये कौन सी पाकिस्तान सोर्स इनकम है? इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी है, कैपिटल गेन है, या इनकम फ्रॉम कौन सी है? जब एग्जाम में ना बना बताया जाए और वो बिजनेस चल रहा हो तो इसको हम क्या ट्रीट करेंगे? बिजनेस इनकम ट्रीट करेंगे। ये बात समझ आ गई? ये पाकिस्तान सोर्स इनकम। अगर एग्जाम में ये बात ना बताई जाए कि ये रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है तो वो रेजिडेंट ट्रीट किया जाएगा, और रेजिडेंट की तमाम इनकम, रेजिडेंट की पाकिस्तान सोर्स इनकम और फॉरेन सोर्स इनकम दोनों पे टैक्स लगता है। फॉरेन जो नॉन रेजिडेंट है उसका हमारे एग्जाम में कभी क्वेश्चन नहीं आया, हमारे सिलेबस में शामिल भी नहीं, इसलिए इस बात से आपने परेशान नहीं होना। तो अच्छा, अब देखिएगा, फॉलोइंग आर द डिटेल्स ऑफ हिज फॉरेन सोर्स इनकम, टैक्स पेड देयर ऑन एंड फॉरेन लॉसेस ब्रॉट फॉरवर्ड फॉर द लेटेस्ट टैक्स ईयर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए एक बड़े जबरदस्त उन्होंने ये चीज बनाई। अब यहाँ पर उसने कह दिया फॉरेन टैक्स पेड, तो हमें चैप्टर नंबर 2 की एक एडजस्टमेंट को भी अब सीखना पड़ेगा, वो क्या है सुनिएगा, मैं दोबारा आपको जरा उसमें लेके चलूं। अगर कोई साहब जिसकी पाकिस्तान में फॉरेन सोर्स इनकम है, यस, और उन्होंने उस इनकम पे फॉरेन में टैक्स दिया हुआ है, फॉरेन टैक्स पेड, यस, ये दोनों कंडीशन पूरी हो जाए, ये दोनों, ये पर्सन रेजिडेंट है तभी होगा ना, ये अ पर्सन इज रेजिडेंट, ही हैज अ फॉरेन सोर्स इनकम टैक्सेबल इन पाकिस्तान एंड ही हैज पेड टैक्स ऑन दैट फॉरेन सोर्स इनकम, उसको एक टैक्स क्रेडिट मिलता है, ठीक है, इसकी हम पहले भी प्रैक्टिस कर चुके हैं। वो टैक्स क्रेडिट इक्वल टू होता है एक्चुअल टैक्स पेड, वो जो भी अमाउंट आपको एक दिन में गिवन हो, और एवरेज टैक्स ऑन फॉरेन सोर्स इनकम, और एवरेज टैक्स ऑन फॉरेन, एवरेज टैक्स का क्या फॉर्मूला होता है? टैक्स डिवाइडेड बाय टैक्सेबल मल्टीप्लाइड बाय फॉरेन सोर्स इनकम। याद है यहां गोल्डन हैंडशेक रखा था, याद है यहां डोनेशन रखी थी, याद है यहां इन्वेस्टमेंट इन शेयर रखा था, सबके लिए एवरेज फॉर्मूला ही इस्तेमाल है, ठीक है। तो इनमें से जो लोअर अमाउंट होगी दोनों में से, इनमें से वो लोअर अमाउंट आपकी टैक्स लाइबिलिटी में से माइनस होगी, विच एवर इज लोअर, ये फॉर्मूला, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा अब आपको दिमाग पे थोड़ा सा जोर देना पड़ेगा, दोनों चीजें साइमल्टेनियसली आ गई, फॉरेन लॉसेस भी आ गए और इसके साथ फॉरेन टैक्स क्रेडिट भी आ गया, फॉरेन लॉसेस भी आ गए और फॉरेन टैक्स, बड़ी तसल्ली के साथ क्वेश्चन करेंगे, पहले टैक्सेबल इनकम तक पहुंचेंगे, फिर टैक्स पे जाएंगे, फिर टैक्स क्रेडिट के ऊपर जाएंगे, तो क्वेश्चन हमारा आसान हो जाएगा। जल्दी करेंगे, इसको एकदम से हजम करने की कोशिश करेंगे तो ये क्या आ सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है। समझ आ गई? ये बात सबको समझ आ गई? दो बातें इसमें आपने सीखनी है,
फॉरेन लॉसेस फॉरेन इनकम में एडजस्ट होंगे, ये बात एक हो गई। अगर फॉरेन इनकम आपके पास है और उसके ऊपर आपने टैक्स भी दिया हुआ है तो इसका टैक्स क्रेडिट में एडजस्टमेंट होगी। पहली जो लाइन है इसका ताल्लुक इनकम के साथ है, ये जो दूसरी लाइन है इसका ताल्लुक टैक्स के साथ है, दो अलग चीजें हैं। इनकम वाली चीज अलग है, टैक्स वाली चीज अलग है। जो टैक्स पे किया हुआ है उसका ताल्लुक टैक्स के साथ है, जो फॉरेन इनकम या लॉसेस है उसका ताल्लुक इनकम के साथ है। इन दोनों बातों को पहले दिमाग में बिठाना है, मिक्स नहीं करना आपस में। अगर टैक्स को इनकम में घुसेड़ने की कोशिश करेंगे, इनकम को टैक्स में घुसेड़ने की कोशिश करेंगे तो फिर आपको दोबारा पेपर में बैठना पड़ेगा। ऐसा नहीं करना। चलें जी क्वेश्चन को करें। देखें जी, फॉरेन इनकम, ये जो फॉरेन टैक्स है इसको आपने इनकम को कैलकुलेट करते हुए नहीं सोचना, क्योंकि इसका ताल्लुक टैक्स के साथ, क्योंकि स्टेप वन में क्या है, टैक्सेबल इनकम। तो इसका ताल्लुक, इस कॉलम का ताल्लुक किसके साथ है, टैक्स के साथ। इसलिए इसको तो इग्नोर करें ना, पहले इस पर पर्दा डालें। अब आता है हमारे पास फॉरेन इनकम एंड फॉरेन लॉसेस ब्रॉड फॉरवर्ड। ये कितने सालों से आ रहे हैं, 6 साल से या उससे भी ज्यादा, नहीं पता। तो हम इसको अज्यूम करेंगे कि ये ठीक है विद इन 6 ईयर। जब नहीं टाइम बताया गया तो खुद से अज्यूम गलत नहीं करेंगे। ये बात क्लियर हो गई। स्पेकुलेटिव इनकम, एक नॉन स्पेकुलेटिव इनकम। नॉन स्पेकुलेटिव इनकम कर ले या एग्जाम में सिर्फ बिजनेस इनकम लिखा हो, एक ही मतलब, इससे कोई मतलब अलग नहीं होगा। कैपिटल गेन इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस, तो हमारे पास कितने हेड्स ऑफ इनकम है, 4। कितने हैं, 4। नीचे देखिएगा, द फॉरेन टैक्स क्रेडिट रिलेटिंग टू द इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज व्हिच रिमेन्ड अनएडजस्टेड ड्यूरिंग द लास्ट टैक्स ईयर अमाउंटिंग टू ₹50,000। ये धोखा था, फ्रॉड आपके साथ किया गया था, गलत ऐसी इंफॉर्मेशन थी जिसका आपके साथ कोई लेना देना। अगर आपने, देखें पहली बात सुनिएगा, पाकिस्तान से बाहर कोई टैक्स पे किया है वो आपका एडवांस टैक्स नहीं होता। वो आपका एडवांस टैक्स सिर्फ वही होता है जो आप पाकिस्तान में पे करते हैं। ये बात ध्यान में रखा कर। अगली बात, अगर आपने पाकिस्तान से बाहर कोई टैक्स पे किया था और उसकी आप एडजस्टमेंट किसी वजह से नहीं ले सके तो उसने अगले साल नहीं जाना। टैक्स क्रेडिट कैरी फॉरवर्ड नहीं होते, टैक्स क्रेडिट कैरी फॉरवर्ड नहीं होते, टैक्स क्रेडिट कैरी फॉरवर्ड, मैं नॉर्मल की बात कर रहा हूँ, टैक्स क्रेडिट आपके कैरी फॉरवर्ड, इसी साल जो बेनिफिट लेना वो ले लें, अगले सालों में ये बेनिफिट होने वाला नहीं है, ये बात भी ध्यान में रखिएगा। तो ये उसने कहा कि पिछले सालों से कुछ हमारा अनएडजस्टेड था, भाई इसका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं है, जो एडजस्ट नहीं हो सका उसको आप आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। एडवांस टैक्स सिर्फ वही होता है जो आप पाकिस्तान में पे करते हैं, नहीं होगा। पूरी दुनिया में जो आप किसी को एडवांस टैक्स देते हैं वो आपका एडवांस उसी मुल्क का हो सकता है, उस मुल्क की जब रिटर्न फाइल करेंगे तो वहां पर तो आप एडजस्ट कर सकते हैं, पाकिस्तान में नहीं एडजस्ट कर सकते। ये बात ध्यान में रखिए। इट्स ओके, ये बात क्लियर हो गई। अब चलो, अब आते हैं वन बाय वन। स्पेकुलेटिव जो है 5 लाख, लॉस कितना है, 2.5 लाख, एडजस्ट हो जाएगा। टैक्सेबल कितनी हो गई, 2.5 लाख, ठीक है। आगे चलें, नॉन स्पेकुलेटिव बिजनेस में लॉस कितना है, 1 मिलियन का। तो ब्रॉड फॉरवर्ड है, ये सारा कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा क्योंकि किसी और हेड में एडजस्ट नहीं हो सकता, फॉरन है ना। ऊपर देखें लफ्ज क्या है, कैपिटल गेन 750, पिछले साल का कितना है, 15 लाख। एडजस्ट होने के बावजूद क्या बचा, तो ये भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। यानी यहां पर 1 मिलियन कैरी फॉरवर्ड होगा, यहां 7.5 लाख रुपया कैरी फॉरवर्ड होगा। अदर सोर्सेस 12,50,000, ये कितना होगा, 12,50,000।
समझ आ गई, क्लियर हो गया, बिल्कुल आसान था कि हर हेड को हर इनकम में करते जाए, मिक्स नहीं करना, आपस में मिक्स नहीं करना, ये बात जरा ध्यान में रखें। इज इट क्लियर? सवाल समझ आ गई है? तो हमारी टैक्सेबल इनकम बची क्या? देखें पाकिस्तान 25 लाख फॉरेन सोर्स इनकम ये वाली जो टोटल करें टोटल करने के बाद 2500 + 250 + 1250 जी इज इट क्लियर? मुश्किल तो नहीं हुई जी? ये लाइन इस पैरा का किसके साथ ताल्लुक है? देखिएगा अब टैक्स क्रेडिट किसमें मिल सकता है आपको, इसमें और इसमें, ये जो टैक्स क्रेडिट है ये नहीं मिल सकता क्योंकि शर्त ये थी कि वो इनकम 8 साल पाकिस्तान में टैक्स हो रही हो, ये शर्त थी। तो हमारे पास तो सिर्फ दो ही इनकम आ रही हैं, एक ये वाली इनकम है जिसके ऊपर हमारी पाकिस्तान में टैक्स हो रही है, ये हो रही है। इसका मतलब हमें जो टैक्स क्रेडिट मिलने वाला है वो इस अमाउंट के ऊपर मिलना है या इस अमाउंट पे, इसके ऊपर और इसके ऊपर मिलना, इसके ऊपर नहीं मिलना क्योंकि इसकी अमाउंट तो टैक्स ही नहीं दे रहे हम। फॉरेन टैक्स क्रेडिट के लिए उस इनकम का पाकिस्तान में इस साल टैक्स होना लाजमी है, तब आपको क्रेडिट मिलेगा। देखें दोबारा ये देखें, मैंने जो भी आपको बात बताई है, फॉरेन सोर्स इनकम इज टैक्सेबल इन पाकिस्तान, यस। फॉरेन टैक्स इज पेड, यस। यहां पर देखिएगा, अब जरा दोबारा इसको देखें, स्पेकुलेटिव इनकम के ऊपर पहला यस आ रहा है, यस इनकम टैक्स हो रही है, उसने टैक्स पे कर दिया, बिल्कुल पे किया हुआ, टैक्स क्रेडिट मिलेगा। नॉन स्पेकुलेटिव इनकम जो है वो पाकिस्तान में इनकम टैक्स हो रही है, नो, ठीक है, उसने टैक्स पे किया, नो, टैक्स क्रेडिट मिलेगा, नहीं मिलेगा। कैपिटल गेन्स के ऊपर क्या ये इनकम पाकिस्तान में टैक्स हो रही है? नहीं। उसने बाहर टैक्स पे किया, यस, टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा, टैक्स क्रेडिट क्योंकि दो वाई नहीं आ रहे, दोनों यस नहीं हो रही चीजें। टैक्स पे किया है लेकिन पाकिस्तान में आपकी इनकम भी टैक्सेबल नहीं है, दोनों कंडीशन का पूरा होना लाजमी था। कैपिटल गेन के ऊपर आपने पाकिस्तान में टैक्स पे किया हुआ, बाहर वो टैक्सेबल इनकम भी थी लेकिन भाई सारी एडजस्ट हो चुकी है, इसलिए अब आपको इस अमाउंट का क्रेडिट नहीं मिलना, ठीक होगी बात। अदर सोर्स के ऊपर आ गए, पाकिस्तान में टैक्स हो रही है, यस, टैक्स पे किया हुआ, यस, टैक्स क्रेडिट मिलेगा इसके ऊपर। डिसीजन पहले करें, टैक्स क्रेडिट मिलना नहीं मिलना, टैक्स क्रेडिट मिलना नहीं मिलना, बताएं, ठीक होगी बात, ये समझ आ गई है। इनकम के ऊपर तो कोई इशू नहीं है, ठीक है, अब इसका टैक्स कैलकुलेट कर लें। अभी मैं प्रॉपर फॉर्मेट भी नहीं आ रहा, मैं किसके ऊपर जा रहा हूँ, सिर्फ 40 लाख। अब इसके टैक्स रेट देखिएगा, इनफॉर्मल तरीके से भी कर रहा हूँ सॉल्व, इनफॉर्मल तरीके से भी मैं ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। इसकी टैक्सेशन के ऊपर आए, सैलिड है, नॉन सैलिड है, नॉन सैलिड भी लिख सकते हैं, यहाँ एओपी भी लिख सकते हैं, बेहतर है कि एओपी ही लिखें, बेहतर है कि यहाँ नॉन सैलिड नहीं लिखना आपने क्योंकि ये है ही एओपी। अब 40 लाख पे टैक्स देखिएगा, 6,20,000 प्लस नहीं, वो पूरा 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 पूरे तरीके से बताएं ना, इससे ऊपर वाली स्लैब में जहाँ 4,20,000 नहीं आया, यही जाएगा उससे ऊपर लिखे ना, ऊपर वाली स्लैब में 370,000 प्लस 25% आएगा यही, लेकिन उसका प्रॉपर आप वर्किंग शो कर दें, ठीक है। मैं इसको जरा आगे कर दूं, जरा क्वेश्चन करने में आसानी है, लेफ्ट भी होता है। जी लेफ्ट होते हैं। अच्छा ये आ गया 6,20,000। अब देखिएगा फुल टाइम टीचर है ये तो एओपी है, वो तो आ ही नहीं सकता, पूरा सोचें। अब फॉरेन टैक्स क्रेडिट है तो क्या करेंगे, लेस फॉरेन टैक्स
क्रेडिट्स, इसको मैं अमाउंट को थोड़ा सा इधर लिख लेता हूँ ताकि कितने टैक्स क्रेडिट है, दो है, स्पेकुलेटिव और इनकम फ्रॉम, दोनों लिख लें। देखें आसानी के साथ क्या लिखें, दोनों लिख लें। पहले लिखें स्पेकुलेटिव इनकम, और फिर लिखें इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। फिर इनका टैक्स लिखें दोनों का, कितना कितना टैक्स है इसका, 125 एंड 127,500, 125,000 और 127,500 लिख लिया। दो में क्रेडिट मिलना था, दोनों का टैक्स लिख दिया। अब फार्मूला लिखें, टैक्स डिवाइडेड बाय टैक्सेबल इनकम। मेरे साथ हैं कि नहीं? यस सर। ठीक है, तो फार्मूला क्या है, 620 डिवाइडेड बाय टैक्सेबल इनकम, टैक्स डिवाइडेड बाय टैक्सेबल इनकम मल्टीप्लाइड बाय फॉरेन सोर्स इनकम। ये वाली यहां पर इनकम फ्रॉम अदर सोर्स कौन सी, ये आपने यहां लिखी हुई है, इसकी है 2.5 लाख और इसकी है 12,50,000, वो लिख दें। क्या आंसर आ रहा है, 38750 और इसका 193750. अब देखिएगा विच एवर इज लोअर, इसमें कितनी लोअर है, 38750, इसमें से लोअर क्या है, 127500 माइनस कीजिएगा, इसमें ये भी माइनस करें और ये भी माइनस करें, 453750 ये वाली अमाउंट आ गई। ये आ गई हमारी टैक्स। आप कहते हैं सर अगर इसमें डोनेशन भी गिवन होती तो क्या करता, तो फिर हमने क्या करना था, इसी चीज था, अगर यहाँ इस सवाल में डोनेशन गिवन होती तो आपने ये करना था, इस अब ये वाला टैक्स लेना था आपने, एवरेज टैक्स 453750 डिवाइडेड बाय टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम वही लेनी है, इनटू डोनेशन लिख देते। आप कहते सर इसमें इन्वेस्टमेंट शेयर भी होती तो वो भी आप ऐसे ही करते, 453750 4 मिलियन मल्टीप्लाइड बाय इन्वेस्टमेंट इन शेयर। आप कहते सर कॉन्ट्रीब्यूशन इन अक्रूड पेंशन फंड होता तो वो भी ऐसे ही करते आप, ठीक है, तो वो क्रेडिट आ जाते हैं। आप कहते सर इसमें अगर सेपरेट ब्लॉक भी इनकम होती तो आप उसको यहाँ ऐड करते उसका टैक्स, टैक्स ऑन सेपरेट ब्लॉक ऑफ वहाँ ऐड करते। आप कहते सर अगर इसमें एडवांस टैक्स भी होता, मैं कहते वो लेस, आप यहाँ विद होल्डिंग टैक्स यहाँ से आप लेस करते, कितना जबरदस्त हो गया, क्या कुछ मैंने, फॉरन सोर्स इनकम भी आ गई, पाकिस्तान सोर्स इनकम भी आ गई, फॉरन लॉसेज भी आ गए, फॉरन टैक्स क्रेडिट भी आ गया, डोनेशन भी आ गई, इन्वेस्टमेंट शेयर भी आ गई, सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम भी आ गई, एडवांस टैक्स भी आ गया। अगर ये आप इस टेम्पलेट को जहन में रखें तो कमाल नहीं हो जाएगा जी, क्यों जी, क्लियर, समझ आइए। अब दोबारा जरा इसको थोड़ा सा ब्रीफ करें, दोबारा इसको थोड़ा सा ब्रीफ करें कि हमने ये क्या है, इस क्वेश्चन को जरा थोड़ा सा देखें, जरा इसके ऊपर मैं इसको रेज करता हूँ, दोबारा आपको समझाएं, इसको आपने दोबारा देखना है।
पाकिस्तान सोर्स इनकम ये थी हमारे पास, फॉरेन सोर्स इनकम ये थी चार, और उसके ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस भी ये थे। तो ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस किसमें शिफ्ट होंगे? फॉरेन इनकम के अंदर। ये जो फॉरेन टैक्स पेड है इसका ताल्लुक किसके साथ है? टैक्स के साथ। अगर फॉरेन सोर्स जो है वो एडजस्ट नहीं हो सकी, क्या होगी? कैरी फॉरवर्ड होगी। अब जरा इस एक मिनट लें और समरी जहन में बनाएं कि भी किया क्या है, कि आज हमसे क्या हरकत हो गई है। जरा इसको जरा वो जरा देखें। This conference will now be recorded. अच्छा जी, ये पूछ रहे हैं कि सर ये दोबारा जरा वैल्यूज करवा दें कि कैसे वैल्यूज आई हैं। देखिए ये तो पाकिस्तान सोर्स इनकम है ना, ये वाली हमारी, ये तो 25 लाख की 25 लाख वैसे ही आ गई। फॉरेन लॉसेस तो इसके गेंस एडजस्ट नहीं हो सकते पाकिस्तान सोर्स इनकम के गेंस, ये तो अलग आ गई ना। ये जो फॉरेन सोर्स इनकम स्पेकुलेटिव थी ये हमारी एडजस्ट हो गई इसके गेंस, और हमारे पास बचा क्या? बाकी 250,000 टैक्सेबल था, क्योंकि इसके ऊपर टैक्स भी दिया हुआ था, लिहाजा इसके ऊपर हमें टैक्स क्रेडिट भी मिल जाएगा। उसके बाद हमारी नॉन स्पेकुलेटिव इनकम थी 10 लाख, तो ये तो था ही लॉस, तो ये सारे का सारा क्या हो गया? कैरी फॉरवर्ड हो गया। उसके बाद हमारे पास था 750, इसने इसके गेंस एडजस्ट होना था, क्योंकि ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेज उससे भी ज्यादा थे, तो जो बच गया बाकी 750 वो भी क्या हो गया? कैरी फॉरवर्ड हमारी साल की इनकम का हिस्सा नहीं बना। उसके बाद हमारे पास बचा 12,50,000, इसके गेंस कोई ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस था ही नहीं, तो ये हमारी टैक्सेबल इनकम का हिस्सा बन गया। तो टोटल हमारी टैक्सेबल इनकम जो थी वो आ गई 4 मिलियन। इस पे हमने टैक्स कैलकुलेट किया, और टैक्स कैलकुलेट करने के बाद हमने दो तरह के टैक्स क्रेडिट थे, एक स्पेकुलेटिव का और एक इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का। फॉर्मूला ये है टैक्स पेड और एवरेज टैक्स ऑन द फॉरेन सोर्स इनकम, टैक्स पेड एंड एवरेज टैक्स ऑन फॉरेन सोर्स इनकम, विच एवरेज लोअर हमने इसमें से माइनस किया, तो ये अब क्लियर हो गया। अच्छा अब जरा ये वाला सवाल मैं आपको जरा पढ़ के सुना दूं, जो आपने करना है। अच्छा ये देखिएगा, इस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट वही है, अंडर द प्रोविजंस ऑफ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस कैलकुलेट टैक्स पेएबल असलम इज इन द ईयर X5 फॉरेन टैक्स लॉसेस टू बी कैरीड फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट ईयर इफ एनी। यहां पर उसने टैक्स पेएबल तक किया है, बिल्कुल ठीक है। अब जरा देखते हैं हुआ क्या है, मैं आपसे पढ़ के सुनाऊंगा ताकि आपको करने में आसानी रहे। असलम इज अ रेजिडेंट टैक्स पेयर, पिछले क्वेश्चन में नहीं बताया गया था, कोई बात नहीं, हमने ज्यूम कर लिया था। Operates in business from Lahore and Paris. Paris और लाहौर दोनों से वो अपना कारोबार कर रहा है, right? क्यों लाहौर और पेरिस से कर रहा है? क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि मैं लाहौर को पेरिस बना दूंगा, तो इसलिए उन्होंने दोनों को रख लिया ताकि दो पेरिस हो जाए उनके पास। In August X5, he established a new branch in Berlin. उसने बर्लिन में, उन्होंने सोचा हो सकता है कि लाहौर को बर्लिन को बना दें, लिहाजा बर्लिन में भी अपना, जर्मनी है ना, वहां भी कारोबार शुरू कर दिया। तो उसने यहाँ ये बताने की बजाय कि ये पाकिस्तान सोर्स है और ये फॉरेन सोर्स है, उसने मुल्कों के नाम इस्तेमाल करके आपका जनरल नॉलेज का भी टेस्ट ले लिया। इसको पता है कहीं पेरिस लाहौर में तो नहीं समझ रहा, बर्लिन कहीं लाहौर में तो नहीं, पाकिस्तान में तो नहीं समझ रहा, समझ आ रही है ना। तो हमारी ये क्या है यहाँ पर फॉरेन सोर्स इनकम, फर्क क्या है? वहां पर आपको फॉरेन सोर्स इनकम ऐसे गिवन थी, यहाँ कॉलम में गिवन है, इंफॉर्मेशन देने का स्टाइल बदल गया। आपका दिमाग में अपनी चीज ही होनी चाहिए, सवाल आसानी से हो जाएगा। इनकम और लॉस फ्रॉम बिजनेस पाकिस्तान में कितनी है? ऊपर देखो रुपीज इन मिलियंस है, ये याद रखें, मिलियन में 6 सिफर होते हैं, तो ये 29 से मुराद क्या है? 29 मिलियन। पाकिस्तान में उनको गेन हुआ 29 का, पेरिस में भी गेन हुआ, इसमें लॉस हो गया। तो बात यह है कि दोनों आपस में एडजस्ट हो सकते हैं, फॉरेन एक फॉरेन सोर्स जो है वो दूसरे में एडजस्ट हो सकता है। इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन नेट ऑफ इनकम टैक्स ऑफ 3 मिलियन, ये मैंने आपको बात बताई हुई है कि इनकम टैक्स कभी भी माइनस नहीं हो सकता, वो कोई भी इनकम हो, वो सेपरेट ब्लॉक की आइटम हो, वो नॉर्मल हो, वो फॉरेन सोर्स इनकम हो, कभी भी टैक्स उसमें इनकम टैक्स माइनस है। उसने कहा ये कैपिटल गेन में से इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन नेट ऑफ इनकम टैक्स ऑफ 3 मिलियन, ठीक है, उसने कैपिटल गेन का हमें
नहीं ऊपर ही लाइन में छोड़ गया हूँ, एडवांस टैक्स पेड इन रिस्पेक्टिव कंट्रीज, पाकिस्तान में ये हमारा तो एडवांस टैक्स हो गया, इनके ऊपर हमें क्रेडिट मिलेगा, इनके ऊपर क्या मिलेगा, दोनों के ऊपर टैक्स। इसका मतलब ये है कि ये पूरी लाइन का ताल्लुक हमारी इनकम के साथ बिल्कुल नहीं है, इसका ताल्लुक हमारे, तो पहले इसको अलग कर, इनकम के दौरान इसको नहीं पढ़ना। कहता है जी इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन नेट ऑफ 3 मिलियन, ये हमें पेरिस में हुआ है, टैक्स इसमें से माइनस हुआ है, असल इनकम कितनी है 30 मिलियन, तो इस 3 मिलियन के ऊपर होगा। अब उसने बदतमीजी ये की है कि ये टैक्स ऊपर बताने की बजाय इधर बता गया, तो हमारे पास इस वक्त 3 टैक्सेस आ गए, 1, 2 और 3 तरह के टैक्स आ गए जिसके ऊपर हमें क्रेडिट मिल सकता है। कैरी फॉरवर्ड ऑफ लॉसेस, ये देखिएगा कैपिटल लॉसेस फ्रॉम बिजनेस, पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान का है ही कोई नहीं, पेरिस के हैं, पेरिस के ये भी हैं और ये भी हैं। तो असूल क्या है कि आपके फॉरेन लॉसेस जो हैं वो फॉरेन गेन के अगेंस्ट एडजस्ट हो सकते हैं। तसल्ली के साथ सवाल करें, तसल्ली के साथ, पहले पाकिस्तान सोर्स इनकम देखें कैलकुलेट होगी, आगे चलें फॉरेन सोर्स इनकम, हर हर हेड को अलग अलग ट्रीट करें, एक हेड को दूसरे में मिक्स ना करें, तसल्ली के साथ सवाल करते जाएंगे। कहते हैं द फॉलोइंग अमाउंट पेड बाय असलम इन रिस्पेक्ट ऑफ बर्लिन हैव बीन चार्ज टू लाहौर, फॉरेन सोर्स इनकम के लॉसेज लाहौर में चार्ज कर दिए, गलत किया ना। देखें कोई एक एक्सपेंस जो है वो किसी दूसरे हेड में नहीं जा सकता, उसने फॉरेन के एक्सपेंसिस किसमें चार्ज कर दिए, लाहौर में। सैलरीज फॉर द फर्स्ट 3 मंथ अमाउंटेड टू 5 मिलियन, राइट। तो असल में जब आप बर्लिन का कैलकुलेट करेंगे उसमें उसने नई एडजस्टमेंट भी डाल दी कि इसका जो आप बिजनेस का कैलकुलेट करेंगे तो मजीद इसमें से 5 मिलियन माइनस करेंगे, जो कि असल में आपने इधर डाल दिया होगा, तो ये आपका लॉस 15 की बजाय कितना हो जाएगा 20 मिलियन, और ये इसमें से जब माइनस कर देंगे तो ये इनकम आपकी बढ़ जाएगी, यानी लाहौर की इनकम आपकी इंक्रीज करेगी 5 मिलियन से और बर्लिन की कम होगी, जो इन जो एक्सपेंस जिस हेड का है उसमें डालें, ठीक है। रेंट एक्सपेंस फॉर द ईयर अमाउंटिंग टू 7 मिलियन, ये भी डाल दिया, तो ये दोनों असल में 12 मिलियन आपने किसमें गलती से चार्ज कर दिए, इसके ये एक्सपेंस बर्लिन का था आपने डाल दिया लाहौर के अंदर, तो असल में ये होगा कि आपकी बर्लिन की इनकम का लॉस 15 से मजीद इसमें 12 मिलियन की लॉस बढ़ जाएगा, और ये इनकम हमारी 12 मिलियन से ये इंक्रीज हो, वो लॉस बढ़ जाएगा और ये इनकम घट जाएगी, ये एडजस्टमेंट की। बाकी तकरीबन क्वेश्चन वैसा ही है, मेरा ख्याल है एक और क्वेश्चन भी आएगा, ये देखिएगा अगेन अगेन, ये देखिएगा अगेन, तो देखिए 3 दफा इंटेंसिटी देखें कितनी ज्यादा, फिर उसने यही टैक्स दिया। स्पेकुलेटिव देखिएगा, स्पेकुलेटिव इनकम नॉन स्पेक अदर कैपिटल गेन, तकरीबन आपका ये क्वेश्चन इससे मिलता जुलता ये वाला, ये देखिएगा नजर आ रहा है दोबारा, इससे ये हमें पता चलता है कि भाई अगर आप अपनी जो चीजें हैं अपनी जो इनकम है अगर पास पेपर को करेंगे तो पास पेपर से ही नए सवाल बनते हैं नॉर्मली, उसी से आपकी रहनुमाई मिलती है। तो ये दोनों क्वेश्चन कर लेंगे आप, आज की असाइनमेंट ये है, ठीक है, आज की असाइनमेंट यही है कि आपने ये दोनों सवाल करने हैं।